ओके, एज आई टोल्ड यू इन द लास्ट क्लास ऑल्सो आई हैड बीन डिस्कसिंग कि एज कम्पेयर टू अदर टू फिलोसोफर इट सीम्स दैट मार्क्स एंड रूसो आर स्लाइटली सिंपलर बिकॉज दे डू नॉट टॉक अबाउट मेटाफिजिक्स. लाइक वी हैव बीन ट्रेन्ड, वी हैव बीन ग्रूम्ड इन सच ए वे दैट वी ऑलवेज अंडरस्टैंड द रीजन्स और रैशनलिटी बिहाइंड एनी थिंग इन ए मोर प्रॉपर वे. द मोमेंट इट कम्स टू लाइक देयर इज वन इवेंट एंड देर आर सम सॉर्ट ऑफ रीजन्स बिहाइंड इट और देर आर फ्यू इवेंट्स विच हैड बीन लीडिंग अल्टीमेटली दैट द हैपनिंग ऑफ दैट पर्टिकुलर इवेंट. सो द मोमेंट वी सी द थिंग्स इन दिस पर्टिकुलर वे ना, सो इट्स ऑलवेज ईजी फॉर अस टू कॉम्प्रिहेंड इट. बट द मोमेंट इट कम्स टू अंडरस्टैंड एनी थिंग इन अ वेरी एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म, दैट्स गोइंग टू बी बिट टफ लाइक फॉर अस. सो वेन इट कम्स टू इमैनुअल कांत इज एक्चुअली लाइक टेकिंग द फिलोसफी टू that particular stage, and this is the reason because of what some of the scholars are like, sorry, not scholars, students are mostly having difficulties in understanding Immanuel Kant. So as I told you that I'll try to keep it as simple as possible for me, and we'll just try to understand ki how come Immanuel Kant is also contributing in enlightenment. That's also very dicey because the moment it comes to his philosophy, you might be confused. How come he is contributing in? How come he is contributing in enlightenment? Because his philosophy were more or less against the ideas of specifically John Locke, then Rousseau, then Hobbes. Though he's also inspired by them, I cannot say that he is not inspired by them. To some extent, he is inspired by them. But at the same time, like on certain degree or in some degree, he is actually not satisfied with their philosophy, and that's the reason because of what he's coming up with, with another set of philosophy, right? When it comes to this person, let me discuss something about his basic life. There are certain things which are very interesting for this person. Right, first of all, like this person was trained, like when it comes to his schooling, this person was schooled while having the schooling, right, this person had been given a very strict strict knowledge of Christianity and then Bible and all such sort of things. And that's how in his theory or in his philosophy you can find bit input is there of metaphysics. So because he was, since beginning he had been trained in this way, and in fact the college where he has been trained, in college also he was getting or he was having the knowledge of this Christianity and all. So this is also one reason because of what we can say ki this person was having certain input or certain impact of theology on his philosophy, and then he's trying to create a kind of mixture of all this. That's one thing. The second thing, this person was bit unique, theek hai? And in fact, whenever you see or whenever you hear any lecture on Kant, there are a couple of things which you must have heard somewhere, theek hai? This person was unique in multiple ways, theek hai? The first of all, this person where like he used to teach in one university, that's called as Königsberg, theek hai? And this person had never gone out of this city. He spent whole of his life in that city only. Like he never went. In fact, he hasn't gone even 40 miles away from his city. So he spent whole his life in one city. The second thing, because of what it's very popular, that this person is known for being extraordinary punctual. Okay. He was so punctual, he's so punctual that some contemporary people used to say that church ki ghadi jo hai uske activities se jo hai wo match karai jati thi. Agar wo dopahar ko jo hai matlab second half mein wo ghumne ke liye nikalte the to kehte the ki church jo usko dekhte the. Ab aam log to bahut common tha ki acha Immanuel Kant is jagah ko cross kar rahe hain, iska matlab bhi time itna ho raha hoga, theek hai? To log apni ghadi mila lete the Immanuel Kant ko dekh ke, aur kehte hain ki ek hi bar hai jab usne दोपहर को वॉक करना छोड़ा था, और वो इंसिडेंट कौन सा, जब वो रूसो की किताब पढ़ रहे थे तो कहते हैं कि ही वॉज लॉस्ट सो मच दैट ही फॉरगॉट दैट ही हैड टू गो फॉर द वॉक. सो दिस पर्सन इज नॉन फॉर हिज पंक्चुअलिटी, एंड इनफैक्ट ही हैड जस्ट वन सर्वेंट और उसी के भरोसे जीवन काट लिया उन्होंने, और कहते बहुत मानते थे उसको, बेटे की तरह मानते थे उसको. एंड ऑफकोर्स इफ ही हैड ओनली सर्वेंट, इट ऑल्सो मीन्स दैट दिस पर्सन वॉज अनमैरिड, ठीक है? ऐसे आदमी का गुजारा हो भी नहीं सकता किसी के साथ, ठीक है? तो ही हैड ऑलरेडी रियलाइज दैट, एंड दैट्स द रीजन ही नेवर गॉट मैरिड. दैट्स ऑल्सो वन थिंग दैट यू शुड नो. ये सब तो खैर मस्ती मजाक की बातें, बट उनकी पर्सनालिटी को समझने के लिए हमें थोड़ा हेल्प करती है, इसी वजह से मैं बता रहा हूँ. और ज़्यादातर स्कॉलर्स को मैं सुनता हूँ, अगर इफ दे आर स्पीकिंग ऑन कांत, दे आर ऑलवेज डिस्कसिंग अबाउट दीज फैक्ट्स, बिकॉज देर आर लाइक एज आई टोल्ड यू दैट दिस अल्टीमेटली हेल्प्स यू टू अंडरस्टैंड इमैनुअल कांत, राइट?
Now, the second thing, which is again very important, like the when I talk about 18th century, I must say, 18th century is known for many philosophers. Okay? And we have already studied a couple of them. Out of all these philosophers, what makes Immanuel Kant very unique, you know? Immanuel Kant was the only person who was highly academic, right? Rest of the people were undoubtedly, or rest of the scholars were definitely philosophers, but they were not very academic. On the other hand, Kant, since I told you that he was a professor in one of the universities, in the university in Königsberg, so this person was academic, and that, like, you know, that keeps him slightly different from the other philosophers, because his approach towards the philosophy is very different. And in fact, as I always used to say, that when you are listening the song of Samir and other poets, okay, so you understand that he is writing. जब जो है आप गुलजार की पोएट्री सुनते हैं तो आपको थोड़ा सा जो है वो लगता है, ठीक है, वो थोड़ी हमारे बियॉन्ड अंडरस्टैंडिंग होता है. तो दिस पर्सन वॉज अ हाईली एकेडमिक पर्सन, एंड दैट्स ऑफ हिज फिलोसफी और हिज होल ओवर द फिलोसफी वॉज वेरी डिफरेंट. दैट्स ऑल्सो वन थिंग दैट यू हैव टू कीप इन माइंड. सो दीज आर सर्टन थिंग्स लाइक यू नो दैट वी हैव टू डिस्कस फॉर हिज फिलोसफी. नाउ लेट्स कम एंड ट्राई टू फॉर हिज लाइफ, एंड लेट्स कम एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड हिज फिलोसफी. देर आर कपल ऑफ थिंग्स आई वुड लाइक टू, लाइक यू नो, दीज आर रिटन हियर, सो आई वुड लाइक टू डिस्कस अबाउट दम. सो बेसिकली अटेंडेड द कोर्सेज इन थियोलॉजी जस्ट नाउ. I had been discussing that this person has been like this person has attended the course on theology, and that's how he had a very good idea of Christianity and Bible. That's one thing, okay. And then it's like he sometimes preached on a few occasions. That also could be noticed, right? Principally attracted to the mathematics and physics, like he had some interest in that, some interest even in mathematics and physics also, right? Okay, when it comes to the literary works that he had done, that's very important for us, and there are a couple of important books which were written by him. So he is writing the, like, you know, books like Critique of Pure Reason, Critique of Judgment, Critique of Practical Reasons. The other books are, I guess, not mentioned here. They are there. Okay, Judgment and Practical Reasons. These are some important books which were written by him. So in most of his book, you can find one thing, that there is the word used that's called as critique. Okay, he had been using this word, and that's how his philosophy is also called as critical philosophy. Why? Because he had been mostly criticizing everyone, and that's how it's known as critique philosophy. Though there are certain scholars, like of philosophy, they do say that it's incorrect that this person was always criticizing everyone. Rather, it is said that this person was, you know, basically making a coordination in different kind of philosophies, rather than he had been criticizing everything. Undoubtedly, this person, like the other philosophers, was result of enlightenment, and that's why he was also under this, like, you know, influence of enlightenment. And in fact, his philosophy was also very much inspired by the other philosophers, and that's how you can't say that he was trying to change everything what had been said by the other philosophers. That's incorrect. He was just trying to rectify the things, like, you know, to some extent. This is what we can say for, like, this. Now it's working. Great. Okay. So this is how we can say that this person was practically he is known as the critical thinker, or his philosophy is known as critical philosophy. This is something which is very popular for him, but it cannot be considered as something which is, like, you know, it cannot be considered as something which is very much true. Rather, we'll just try to understand whether to what extent it's correct to call him a critical philosopher, or his philosophy is a critical philosophy, right? So now, when it comes to this philosopher, let's try to understand the contribution, like his contribution in philosophy. Now, when it comes to his contribution in philosophy, instead of noting down a lot, try to understand that what are the contributions of this person in philosophy. There are three areas in which we can find the contribution of Immanuel Kant. One, which is called as, it's visible to everyone, metaphysics. That's one area. The second we can say ethics, and third
is in the field of polity. These are three areas in which you can understand the philosophy of this person. Because of this study, which is the most important work, like, you know, of this person, it's also called as theory of, one name I have already told you, the critical philosophy. Critical philosophy. There's another name which is given, that is theory of epistemology. Theory of epistemology. मैं सब क्लियर कर दूंगा, इतना परेशान मत होना इन वर्ड से, ठीक है? आई जस्ट ट्राई टू मेक एवरीथिंग वेरी क्लियर. अब डरना नहीं है, सब तो माया है, फिलॉसफी है तो माया तो रहेगी, ठीक है? कहना क्या चाहते हो, कोशिश हम वही करेंगे कि अरे भाई कहना क्या चाहते हो, ठीक है? तो हम भी वही कोशिश करेंगे कि वॉट एग्जैक्टली ही इज आई नो विलिंग टू से. सो विल जस्ट स्टार्ट with the first, like, you know, his first idea is the metaphysics, because of what it's called as critical philosophy and the theory of epistemology, right? So we'll just try to understand that. So let's start from the first one, the theory of metaphysics, right? Or epistemology. Metaphysics. Okay, one by one. This particular period, this is which century? 18th century. And the 18th century is known for what? With respect to philosophy. Enlightenment, right? And in fact, this is the century where the impact of enlightenment was very clear. In the last class itself, I had been discussing ki basically in this particular period, like, you can find the changes in almost all every domain of the society. So when you talk about polity, there are a couple of changes. When you talk about society, there are changes. Economy, there are changes. Science, there are changes. There are great innovations that could be noticed either in this century or the previous century. So these are a couple of things we have already discussed, right? So hum uske bare mein baat kar chuke hain. So now at the same time, I told you that the changes could not be noticed only in these areas, rather the changes could be even noticed in the field of philosophy also. So the moment it comes to philosophy, or the moment you are trying to summarize everything, let's say Enlightenment, then Renaissance, then Reformation, and I told you that ultimately all these combinedly marking the beginning of one thing, and what was that? Rationalism, or let's say modernity, right? So we have already seen that in 18th century, like, even, like, you know, including the previous couple of centuries, you see that ultimately what appears here, that there appears modernity, I can say. Modernity, or else we can say rationalism. So earlier also philosophy is definitely there. See, philosophy was definitely there. Aisa nahi ki philosophy appears only for the first time here. Philosophy was there earlier also, but now the philosophy which is coming, it becomes, you know, it is very much changed. And this can be called as a rational philosophy. And through this rational philosophy, all the philosophers try to understand all those domains, state, politics, like, you know, religion, even religion also. And that's how, like, we can say ki before Immanuel Kant, like, we can see that there are certain philosophies, and these philosophies are modern, or the rational philosophy. The moment it comes to rational philosophy, so you can understand ki what ideas must be there. Like, you know, when the causation relationship could be noticed in the happening of everything, that's considered to be the rational philosophy. So during this particular period, what happened? There are a couple of very important philosophers, and in fact, couple of them I had been discussing in the last class also. You remember I had been discussing that this era, or this particular century, is called as the Age of Reason. ठीक है? You remember this term very much. ठीक है? This is also called as Age of Reason. So this one is called as age of reason. So we can talk about the since it was the age of reason, and then certain philosophers have started, like, you know, giving a different shape to the philosophy. And I had been discussing about some scholars in the last class itself, when I started with some sort of explanation of Bacon,
You remember? Then Descartes, I had been discussing. So Bacon, Descartes, like these philosophers are there. And these philosophers have been giving a kind of new shape to the philosophy. So what happened? Earlier, as I told you that earlier also philosophy used to be there. And in fact, like everything was being regulated with, some of the ideas, such as the dictum of church or the God was something which was very important. Now it has been challenged. I told you, that earlier it was believed that this world is being operated by whom? God. ठीक है. और अगर आपने कहा कि भगवान नहीं चलाते हैं तो फिर आपको जिंदा जला देंगे या फिर फांसी दे देंगे. यही तो होता था. सो अर्लियर ऑल्सो पीपल हैड बीन थिंकिंग इन दिस लाइन, बट एनी सच काइंड ऑफ रैशनल थिंकिंग वॉज नॉट एक्सेप्टेड. सो वेन बेकन वेन इट कम्स टू बेकन, देन डेकार्ट, वेन ऑल दीज स्कॉलर्स आर कमिंग, सो दे हैव स्टार्टेड अपोजिंग वॉट द डिक्टिम ऑफ चर्च और द डिक्टिम ऑफ गॉड. देन फेथ. फेथ इज समथिंग विच इज लाइक यू नो वेरी बिग. इन फैक्ट इफ यू लिव इन इंडिया यू ऑल शुड अंडरस्टैंड कि फेथ इज समथिंग वी ऑल are like to some extent or in some degree we are being mobilized by that or being regulated by that. Like out of faith we are going to Salasar Balaji, out of faith we are going to Hazrat Nizamuddin, jo bhi hai. To faith ka yaar society mein bada contribution hota hai. To ye wo era hai jahan pe logon ne faith ko challenge kiya. And then of course if you have been challenging the faith, in that case you have been welcoming the scientific discoveries and all such kind of thing. Of course, its result could be noticed even in philosophy also. But now this philosophy is changing, and in fact, like because of these fellows, like further philosophers that include such as Hume is there, Locke is there, then Rousseau is there. Like these people were inspired by inspired from such ideas, and their philosophies were mainly based on rationalism or this age of reason. So their philosophy is very much different. So now that medieval myths were breaking and the modernity was appearing even in philosophy. That's the only thing I'm trying to say. But then when these philosophies were excelling and everywhere people were talking about ki acha everything should be rational, and the way I was telling you that maybe like if they are not capable of solving this question that who has ultimately created this world, like at least they are saying, after that they were saying ki maybe this world had been created by any supernatural power. But then further what happens? Ultimately, this world is a machine and it's being regulated by some set of rules. And being a human being, we do have the potential to understand understand those rules through which the world is being operated. तो वो कहते हैं कि हम इस तरीके से समझ सकते हैं. तो इनका आइडिया जो है, जो फिजिक्स, जो फिलोसफर्स इनसे पहले हैं, वो ज़्यादातर इस पर एम्फेसाइज करते हैं. ठीक है. तो इनके आइडियाज़ को ही काउंटर करने के लिए कौन आते हैं? देन कांत इज कमिंग. नाउ हाउ कम कांत इज डिफरेंट? सो फर्स्ट, एज आई स्टार्टेड फ्रॉम द मेटाफिजिक्स, सो आई जस्ट ट्राई टू कनेक्ट, आई वुड लाइक टू जस्ट स्टार्ट फ्रॉम हेयर. सो as I told you that Kant is coming to criticize this philosophy. Like he is not in that favor that everything is based on rationalism. He is not in favor of favor of this. So he is having a different kind of philosophy to understand it. So does it mean that he was also totally under the influence of religion? No. He believes that religion is a very different thing, specifically when it comes to one of the aspects of his philosophy, that's called as morality, right? So according to, like, you all understand ki what religion does. Religion is that institution which does decide morality. Morality kahan se decide ho raha hai? Religion खासकर पहले क्या था? रिलीजन जो है मोरालिटी टाई करता था. तो वो कहते हैं कि इसके इन्फ्लुएंस में, मतलब व्हेन इट कम्स टू दिस हिज थ्योरी ऑफ मेटाफिजिक्स, सो ही सेइंग कि इज द रिलीजन डिसाइडिंग एवरीथिंग. ही सेज कि नो, रिलीजन एंड दिस काइंड ऑफ मोरालिटी और लेट्स से रीजन, दीज आर टू डिफरेंट थिंग्स. दो देर इज सम इन्फ्लुएंस ऑफ रिलीजन कुड बी नोटिस ऑन एवरीथिंग, बट इट डज नॉट मीन कि हिज फिलोसफी कुड बी केप्ट इन थियोलॉजी. इट्स नॉट थियोलॉजी. ही इज जस्ट ट्राइंग टू पुट फॉरवर्ड हिज आइडियाज इन अ वेरी डिफरेंट वे. एंड द मूवमेंट लाइक विल सी हिज आइडिया, like we'll understand what exactly he wanted to say. So the first inquiry that he is making under this metaphysics, that the most important thing, if you have been really trying to be very rational, in that case rational, or you are living in the age of reason, so the most important thing for us is knowledge. Isn't that true? The most important thing for us is knowledge. Now the point is that the
all the important scholars that just now I had been discussing, that who all were talking about that how to acquire knowledge. And here I would like to discuss about two important scholars, Locke and Hume. These are two important scholars who had been trying to discuss about this particular concept, that how do we acquire knowledge, hame knowledge kaise milta hai. Theek hai, aap bataiye hame knowledge kaise milta hai. Padhkar knowledge milta hai. Okay, एक्सपीरियंस से मिलता है. और नॉलेज कैसे मिलता है? एक ने कहा पढ़कर नॉलेज मिलता है, क्वेश्चनिंग करके. और कुछ वो भी बाहर से ही है. ठीक है, वो भी वही है. एक चीज तो तय है कि नॉलेज बाहर से मिलता है, राइट. उस जमाने में लॉक के आने से कांत के आने से पहले क्या मानते थे लोग, नॉलेज दो तरीके से आते हैं. ठीक है, नॉलेज दो तरीके से आते हैं, और वो कौन कौन से तरीके हैं. उन्होंने कहा कि एक तरीका जो है इज एक्सपीरियंस, राइट. वन वे इज एक्सपीरियंस, थ्रू एक्सपीरियंस वी नो इट, एंड इन फैक्ट इट कुड बी ऑल्सो सीन इन दिस वे एम्पिरिकल. Knowledge is necessary coming from outside. Matlab, there is no knowledge inside you. That's one thing. And the second thing, that they are saying ki the knowledge is coming ultimately through experience, or every knowledge is empirical. Do you understand the meaning of empirical? Empirical nahi samajhte. Arre yaar, kisi ne science nahi padhi kya? Science mein hum knowledge kahan se aata hai hamare paas? कोई कुछ भी बोल देगा तो आप मान लेंगे क्या? नहीं ना, एक्सपेरिमेंट से हम जिस चीज को, इफ एनी नॉलेज वी अक्वायर थ्रू सम सॉर्ट ऑफ लेट्स से प्रैक्टिकल, इन दैट केस इट्स कॉल्ड एज द एम्पिरिकल इन्फॉर्मेशन. ठीक है, सो अकॉर्डिंग टू द इंपॉर्टेंट स्कॉलर्स ऑफ दिस पर्टिकुलर पीरियड, दैट प्रिसाइजली इंक्लूड्स लॉक एंड ह्यूम, दे आर सेइंग कि नॉलेज इज प्रिसाइजली कमिंग थ्रू, नॉलेज इज एम्पिरिकल, एंड वेन एवर दैट इवेंट इज हैपनिंग or any particular incident is happening. So after the happening of this particular incident, we try to analyze it, and that becomes the source of information. Got the point? So कोई घटना घट जाती है, उसके बाद ही हमें उसकी नॉलेज मिलती है, उससे पहले हम नहीं मिलते. But this was just one idea. Then there was another idea which was popular during that particular period, and that can be said wisdom, or let's say mind. Wisdom and mind is then another way of getting the knowledge. ठीक है, ऐसा नहीं कि हर knowledge जो है वो उसी empirical ही है या होने के बाद ही होता है, ऐसा नहीं है. और खासकर Descartes and there was another philosopher called Spinoza. ठीक है, ये दोनों बात करते हैं कि हम बुद्धि के through भी हमको knowledge मिलता है. ठीक है, ये दो चीजें हैं. Locke and Hume, and this was said by क्या क्या नाम बताया मैंने, Descartes एंड Spinoza. ठीक है, ये दो लोग इसकी बात करते हैं. बट द मोमेंट इट कम्स टू कांत, ना दिस पर्सन इज डीलिंग विद द सेम आइडिया डिफरेंटली. ना ही सेज कि इज इट ट्रू that whenever any event is happening, and then we, we all are capable of understanding, or we all take it in a very similar way. Are you getting my question? जब कोई incident या कोई event हो जाती है, क्या हम सभी उसको एक ही तरीके से लेते हैं? हम उसको अलग अलग तरीके से लेते हैं. क्यों? नहीं, घटना तो कोई एक ही घटी होगी. ठीक है, लेकिन लोगों का परसेप्शन अलग अलग, वो प्री कंसीव नोशन जो है वो कौन तय करता है कि प्री कंसीव नोशन कहाँ से तय हो रहा है? वो कहाँ से? हाँ, वो कहाँ, मतलब वो आप कुछ फिल्टर लगाते हैं उसमें. सॉरी, चलिए, एक इसने बहुत अच्छी बात की कि इसने इन्वायरमेंट पे बहुत अच्छी डिपेंड करता है.
environment. And the second, mind. Mind does play the most important role whenever we have been acquiring knowledge. So it's not true that if any event is taking place and we have been if any event is taking place and we are collecting that information as it is incorrect, because every mind can take it differently. And that's how role of mind is like very important the moment it comes to collection of knowledge. And that's how he goes against that idea of rationalism or the age of reason. वो कहते हैं कि अगर एक ही चीज़ होती, जैसे साइंस में आप जिस तरीके से देखते हैं चीज़ों को कि हर चीज़ वो एक ही होती है, ऐसा नहीं कि वो इंडिया में अलग है, यूरोप में अलग है और अमेरिका में अलग है, हम हर चीज़ को एक ही तरीके से देखते हैं, ठीक है. द मोमेंट इट कम्स टू लाइक बेसिकली द थिंग्स विच आर रिलेटेड टू सोसाइटी एंड देन फिलोसफी, स्पेसिफिकली दैट थिंग वॉट वी हैव बीन ट्राइंग टू डिस्कस हियर इज नॉलेज. नॉलेज इज समथिंग विच कैनॉट बी अक्वायर्ड ओनली थ्रू लाइक यू नो द हैपनिंग ऑफ द इवेंट और द एक्सपीरियंस or let's say by applying some sort of being empirical or being rational, we cannot do it, because there's something who does play very important role, that's mind. So we can say mind is basically that filter which conveys the conveys the information or the knowledge by manipulating it, theek hai. And this is the reason because of what, theek hai, this is the reason because of what we can say that every particular event has been taken by different person very differently. And how come that mind is how come this mind is giving it kind of different interpretation of a single event? This depends on environment. In which particular environment people have groomed, right, or they have evolved. So they're in the environment in which they have evolved, that plays very important role when it comes to when it comes to information, right? This is the reason because of what he is. Acha, here I would like to tell you that if we'll talk about the early scholars, specifically Locke. So Locke says that mind is very passive while receiving the knowledge. ठीक है, मतलब mind does not play any role. So try to get my point. These people were result of age of reason, and that's how they wanted to make everything rational. But if a single thing is perceived very differently, and here that perception plays very important role, so everything is received very differently by different minds, it means that that age of reason does not work here, or that rationalism does not work here. Because if as per the rationalism we have been trying to understand every event that happens in the world, in that case every mind should have understood it in a single way. ठीक है, अब जैसे मान लीजिए गांधी जी को नाथूराम गोडसे ने गोली मार दी, ठीक है, ये तो सबको पता है. सो दिस इज द इंसिडेंट दैट हैज हैपेंड, बट डोंट यू थिंक कि देयर आर सम पीपल हु आर जस्टिफाइंग इट, ठीक है, देयर आर सम पीपल हु आर अपोजिंग इट. मैंने एक बड़ी घटना की बात कर रहा हूँ, लेकिन उसको भी लोग अलग तरीके से ले रहे हैं, ठीक है, उसको भी कुछ लोग जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं, कुछ लोग नाथूराम गोडसे का पक्ष रखने की कोशिश करते हैं कि नहीं, उसके अपना अपने जो है वो थे, सर्कमस्टांसेस थे, एंड दैट्स अ व्हाट डिसीजन ही मेड, दैट डिसीजन इज करेक्ट. एंड दैट इज वेरी मच डिपेंडिंग ऑन द इन्वायरमेंट एंड द माइंड, ठीक है. एंड इट इज नॉट ट्रू दैट इन एवरी इन्वायरमेंट लाइक यू नो द सेम सॉर्ट ऑफ माइंड फ्रेम इज गोइंग टू डेवलप, दैट्स ऑल्सो इन करेक्ट. Maybe in one of my classes, I had been telling one story कि एक घर के दो बच्चे थे घर में, और दोनों बच्चों जो है छोटे से, उनके घर में कुछ incidents ऐसे थे या कुछ ऐसी उसके father जो है बड़े addicted थे alcohol के, और अक्सर घर में जो है बहुत गदर मचा रहता था, ठीक है, होता है अगर ज़्यादा आप alcohol ले लेते हैं तो गदर मचता है usually, ठीक है, या फिर आप वो पावर फील करते कि आप गदर मचा सकते हैं alcohol लेने के बाद, ठीक है, तो वो जो है वो गदर मचाते थे, ठीक है, मार पीट वायलेंस वो सब कुछ होता था, गाली गलौज वो सारी चीज़ें होती थी. उस घर में दो बच्चे थे, वो दोनों बच्चे जब बड़े होते हैं तो दो अलग अलग तरीके की पर्सनालिटी निकलती है, ठीक है, एक बच्चा जो सेम उसी तरीके की हरकतें करता है, ठीक है, वायलेंट है, गुंडा प्रवृत्ति का है, ठीक है, और उस तरीके का वो कुछ कुछ क्राइम में भी इन्वॉल्व है, वो उस तरीके की चीज़ें हैं. और दूसरा जो बच्चा निकलता है उस घर में, वो बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड चलने वाला बच्चा है, बहुत मतलब लाइक यू नो ही लीड्स ए वेरी सिंपल लाइफ, ए प्लेन लाइफ, लाइक हिज फैमिली लाइफ इज़ वेरी गुड. सो वेन द इंटरव्यूज वर कंडक्टेड ऑफ बोथ द फेलोज, सो द रीजन हैज़ बीन लिस्टेड बाय देम इन दिस वे. वो एक कहता है कि मेरे घर में इन्वायरमेंट नहीं था,
ठीक है, मैं बचपन से मैंने यही सब देखा है, मार पीट गाली गलौज, तो मेरी भी ग्रूमिंग वैसे ही हो गई, मैं कुछ नहीं कर सकता। दूसरे ने कहा कि मैंने भी वही सारी चीज़ें देखी और मुझे नफरत हो गई इन चीज़ों से, इसीलिए जब मैं अपनी लाइफ की बात आती है तो मैंने उसको दूसरे डिफरेंट तरीके से मोल्ड किया। मोरल ऑफ द स्टोरी, ठीक है, इन्वायरमेंट डज प्ले सम सॉर्ट ऑफ रोल विद द माइंड एंड देन अल्टीमेटली यू कम अप विद ए काइंड ऑफ डिफरेंट अंडरस्टैंडिंग ऑफ एवरीथिंग। सो दिस इज वॉट दिस पर्सन इज सेइंग, ठीक है। सो यू नो अकॉर्डिंग टू हिम व्हाइल रिसीविंग नॉलेज, हमारा माइंड जो है वो नॉलेज रिसीव करता है, देन इट फिल्टर्स इट, ठीक है, अकॉर्डिंग टू योर ग्रूमिंग, योर एनवायरनमेंट एंड देन द वे योर माइंड हैज डेवलप्ड एंड देन इट फर्दर कन्वेज इन योर लाइक यू नो इन योर बॉडी कि ओके एंड देन यू लाइक यू नो यू गिव अ प्रॉपर शेप टू दिस पर्टिकुलर नॉलेज एंड दैट्स हाउ अकॉर्डिंग टू हिम इज नॉलेज इज वेरी इंपॉर्टेंट, सॉरी माइंड डज प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन नॉलेज। सो देर इज नथिंग एज सच विच इज कॉल्ड एज एब्सोल्यूट नॉलेज, ठीक है। That's something which is very similar that you have seen in even in Jainism also. You remember, अभी आप लोगों ने Jainism नहीं पढ़ा है, but Jainism में एक philosophy है, that's called as Syadavada. I think you might have heard of this philosophy. क्या हो गया? Like he does talk about it, but he never talks about filtering the information. According to Locke, देखो आप उनकी बात समझने की कोशिश करिए, वो लोग rational philosopher हैं, तो rational philosopher से ये कभी नहीं मानेंगे कि एक चीज़ कई तरीके से observe की जा सकती है, ठीक है। जो कांत है वो यही कहते हैं कि एक चीज़ बहुत अलग अलग तरीके से परसीव की जा सकती है और फिर आगे उसके रिजल्ट्स बड़े अलग होंगे, ठीक है। एंड दैट्स हाउ ही लाइक दिस फिलोसफी इज कॉल्ड एज द फिलोसफी ऑफ मेटाफिजिक्स। व्हाई मेटाफिजिक्स? बिकॉज एज आई एम टेलिंग यू देयर इज नथिंग एज सच विच इज वेरी एब्सोल्यूट, रादर एवरीथिंग इज देयर इन अ वेरी एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म। हर चीज बड़ा क्या बोलूं मैं, अनडिफाइंड है, कोई उसका फिक्स डेफिनेशन हो ये जरूरी नहीं है। दिस इज व्हाट दिस पर्सन इज सेइंग। ओके, फर्दर ही सेज दैट आई थिंक यू ऑल गॉट दिस फॉर दीज पॉइंट्स, ठीक है। नाउ देयर इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट सेड बाय इमैनुअल कांट, दिस इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, कि आप टाइम और स्पेस को ट्रांजेंड करके नॉलेज नहीं ले सकते हैं। दैट ऑल्सो आई ऑलवेज डिस्कस इन हिस्ट्री दैट द मोमेंट यू हैव बीन कलेक्टिंग इन्फॉर्मेशन ऑफ हिस्ट्री यू कैनॉट ट्रांसेंड द टाइम एंड स्पेस। सो देर आर टू थिंग्स विच आर प्लेइंग वेरी इंपॉर्टेंट रोल in acquiring knowledge. Like those who have attended the ancient classes, like you know, you all must be knowing about it. अभी अगर मान लीजिए मेरी एक बेटी है, ठीक है, मैं बोलता हूँ कि लड़की है, स्कूल जाके क्या करेगी? चूल्हा चौकी सिखाओ इसको। 9 साल की हो गई है, 3-4 साल और वेट कर लेते हैं, हाँ, उसके बाद शादी कर देंगे। सो इज इट ओके? नहीं। क्यों? इसकी वजह से, टाइम की वजह से। यही बात मैं अगर आज से 2000 साल पहले कह रहा होता तो जाहिर सी बात है हम उसी पीरियड में सही होता। हाँ एग्जैक्टली, आपने वो जवाब भी दे दिया, आपने वो जवाब भी दे दिया, ठीक है। सो एवरी नॉलेज इज बेसिकली, मतलब वाइल अक्वायरिंग नॉलेज यू कैन नॉट ट्रांसेंड द टाइम एंड स्पेस, दे डू प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल। अभी भी आप राजस्थान में जाके कह सकते हो, राजस्थान में कह रहे हैं और कुछ हमारे मंत्री भी हैं जाके कहते हैं कि आप लोग करो ना, किसी का डर नहीं है, गो फॉर चाइल्ड मैरिज, ठीक है। अभी भी आप छोड़िए राजस्थान जाने की, अभी भी द मोमेंट यू आर कंपेयरिंग विलेज एंड टाउन you'll find a difference like you know approach. I think in city every girl is very conscious about making their career. In rural areas we still find that the girls are basically trained to be married only, ki theek hai yaar ab aur padh ke kya karna hai, ab shaadi kar lo, ab shaadi karne ki age ho gayi, theek hai। To mujhe lagta hai pichle 20 saal ya 30 saal mein bahut sare badlav hue hain। To try to understand my point, what Kant says that like when it comes to environment then mind and along with it time and space also does play a very important role, right? But his theory is called as the metaphysics, like in a part of metaphysics because of this, as mind is something, if your mind is playing so like such an important role, so there he does imagine some sort of role of that supernatural power also, theek hai, ki wo bhi aapke mind ke sath kuch karte hain jiski wajah se isko hum metaphysics pe rehte hain। So this is a theory which is not based on basically pure reason, and that's how his book is called as Critique of Pure Reason,
ऐसा नहीं कि दिस पर्सन डज नॉट बिलीव इन रीजन, आई विल कम टू दैट पॉइंट ऑल्सो, बट लाइक व्हेन इट कम्स टू अक्वायरिंग नॉलेज, सो ही इज सिंपली सजेस्टिंग ए काइंड ऑफ वेरी डिफरेंट वे ऑफ अक्वायरिंग इट, एंड देर आर सो मेनी फैक्टर्स विच डू प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल, एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल इज बींग प्लेड बाई माइंड, बिकॉज आई टोल्ड यू दैट द सेम इन्वायरमेंट कुड ऑल्सो क्रिएट टू डिफरेंट काइंड ऑफ माइंड ऑल्सो, सो दैट इज द थिंग विच इज यू नो मेकिंग कांत वेरी स्पेशल. सो द first important contribution of this person is that how to acquire knowledge, and the moment it comes to philosophy, knowledge is the most important thing. Ultimately, how do you take the knowledge, how do you receive it, these are the things which are very important, pure reason ka matlab pooch rahe hain aap. Pure reason ka matlab kaise bataun main, जैसे कोई भी इंसिडेंट अगर होती है, ठीक है, कोई भी घटना घट रही है, ठीक है, आप लोग तो समझते हैं यार प्योर रीजन जैसे कैसे होता है. हम बहुत बात कर चुके हैं, मान लीजिए कोई हिस्टोरिकल इवेंट घटे, ठीक है, सो आप क्या उसका कोई एक ही रीजन हो सकता है? इफ देयर इज ओनली वन रीजन दैट कुड बी कॉल्ड एज प्योर रीजन, दिस इज द प्योर रीजन बिहाइंड दैट पर्टिकुलर इंसिडेंट, ठीक है. The moment it comes to many reasons, so it means that there is a criticism for this. Okay, okay, fine. The second thing that is also very important in his critique of pure reason, that there are two ways to see the world. There are two ways to see the world, and this particular philosophy or the theory is known as the world of phenomena. The world of phenomena. नहीं, रनिंग नोट्स ज्ञान लीजिए आज. फिलॉसफी में मैं अगर डिक्टेट ही कर दूं तो फिर काहे की फिलॉसफी है. हाँ बोलो. एपिस्टेमोलॉजी यही है, ये जो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं, ये सब थ्योरी ऑफ एपिस्टेमोलॉजी. मतलब क्या होता है? नॉलेज, ठीक है. तो यही नॉलेज के रिगार्डिंग जो थ्योरी है उसको थ्योरी ऑफ एपिस्टेमोलॉजी कहते हैं. ये क्रिटिकल, उसकी सारी फिलॉसफी क्रिटिकल फिलॉसफी है. इनकी सारी फिलॉसफी को हम क्रिटिकल फिलॉसफी कहते हैं. वो हर जगह क्रिटिसाइज करते हैं चीज़ों को. जो एग्जिस्टिंग फिलॉसफी है उसका एक उसका काउंटर नैरेटिव जो है वो खड़ा करते हैं, तो जिसकी वजह से इनको जो है हम थ्योरी ऑफ क्रिटिक कहते हैं या क्रिटिकल थ्योरी कहते हैं. ओके, देयर आर टू वेज ऑफ सीइंग द वर्ल्ड. क्या क्या है दो तरीके? क्या क्या? फिजिकल, और दूसरा हम कह सकते हैं मेटाफिजिकल. देयर इज वन वे ऑफ सीइंग द वर्ल्ड इज द फिजिकल वे ऑफ सीइंग द वर्ल्ड, ठीक है. तो व्हाट ही कांत इज ट्राइंग टू से दैट इट इज समथिंग व्हाट वी सी दैट्स वेरी सब्जेक्टिव. It's not, it's not true that the way we see it exactly the same, in the same way it is correct, or it is, this is the real form of it. Like, he does not believe in that, right? So he says ki everything does have like two different kind of, or let's say more than two, different kind of, they may look in very different way. So that's the reason because of what? They may look in a very very different ways, or many different ways, and that's how he's saying ki actually we can see this world in two different ways. So one the physical form, and one is metaphysics, where our mind is playing again very important role. Like that mind can show us the same thing in a very different way. ठीक है, जैसे हम जिस तरीके से देख रहे हैं वो वैसे नहीं देख रहे हैं, ठीक है. ये को क्या है? माइंड है, जो अलग अलग तरीके से चीजें दिखा रहा है, राइट. सो दिस इज समथिंग लाइक विच कांत इज सेइंग. सो व्हेन इट कम्स टू हिज थ्योरी ऑफ मेटाफिजिक्स, लाइक दीज आर द थिंग्स ही इज सेइंग फॉर द थ्योरी ऑफ मेटाफिजिक्स कि ओके, दिस इज हाउ वी कैन सी दैट द नॉलेज इज समथिंग विच इज वेरी सब्जेक्टिव, एंड वी कांत से
like we can't say that like it's similar to everyone. ठीक है, same reason can be applied to see any particular event or anything which is there, which is present in this world. This is one part of his philosophy. Is that point clear to you? Yes, sir. ठीक है, so this is called as theory of metaphysics, the critical theory, or else we can say what? और क्या मैं theory of epistemology. ठीक है, and then the world of phenomena. ठीक है, that's also the same philosophy. The way we see the world exactly it's not like the same. ठीक है, that's one thing. Now moving to the second part of his philosophy. Now the second part, what did I tell you? That out of three things I told you, that this is the first, the theory of metaphysics, then second ethics. अब यहाँ पे चीजें जो है प्रैक्टिकल टर्म्स में इंपॉर्टेंट बनते जाती हैं. अभी तक जो वो डिस्कस कर रहे थे दैट वॉज वेरी एब्स्ट्रैक्ट. ठीक है, इट वॉज नॉट वेरी कॉन्क्रीट. Unlike the other philosophers who had been giving a very concrete philosophy, this person is making it more vague or more abstract, and that's why it's called as sometimes abstract philosophy also. ठीक है, कि बहुत concrete नहीं है. But then what he talks further, that's something which is very important with respect to some practical institutions or the real institutions of the society. Now when it comes to ethics, ठीक है, ये आप शायद जो है ethics में भी पढ़ते होंगे. मैंने कभी नहीं पढ़ा तो मुझे ethics का कोई idea नहीं है. ठीक है, but the moment it comes to ethics, there is a very important question, that what is morality. Padhte hain ethics mein ye sab. Immanuel Kant ko bhi padhte honge fir. Or else the next question, what is right. बहुत बड़ा क्वेश्चन है. एंड आई थिंक व्हाई वी हैव बीन डिस्कसिंग इट इन द सेकंड पोजीशन, बिकॉज इफ यू हैव अंडरस्टूड द थ्योरी ऑफ नॉलेज, ठीक है, और हिज थ्योरी ऑफ एपिस्टेमोलॉजी, दैट कैन हेल्प यू टू अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन. लाइक बिफोर द कमिंग ऑफ इनलाइटनमेंट व्हाट हैपेंड, हु हैड डिसाइडेड द मोरालिटी? इट वॉज बींग डिसाइडेड बाय रिलीजन. रिलीजन डिसाइडेड द मोरालिटी. ठीक है, आपने कोई क्राइम कर भी दिया है, अगर आपने भगवान को पैसे दे दिए हैं, ठीक है, भगवान मतलब को पैसे दे दिए हैं, ठीक है, तो आप उस सिन से फ्री कर दिए गए. ठीक है, ये भी एक मोरालिटी है जो कोई सिखाते हैं हमें. ठीक है, तो ये दिस इज वन सॉर्ट ऑफ मोरालिटी विच वॉज टॉट टू अस बाई रिलीजन. बट द मोमेंट वी कम टू द एज ऑफ इनलाइटनमेंट, अनडाउटेडली लाइक दिस आइडिया इज नॉट गोइंग टू वर्क एनी मोर. ठीक है, सो लाइक कांत, वेरी सिमिलरली Kant also reject ki it is the religion who rejects it. And in fact, in the beginning, I told you that religion is not deciding the morality and all such kind of thing. Like, you know, maybe there is some influence of religion may teach us, religion may teach us about this ethics, morality and all such kind of thing. But it's better to keep the religion separated from morality. Morality is something that we should decide by our own. हाँ, सोसाइटी में कौन बताता है? लेकिन वो तो अब बताते हैं, पहले तो एक ही क्लास बताते थे. ठीक है, कि आपसे ये हो गया है तो ये सही है या गलत है, कौन जवाब देता है उसको? आप प्रीस्ट के पास जाते हैं या किसी भी रिलीजियस क्लास के पास जाते हो, तो हर धर्म में होता है कोई ना कोई रिलीजियस क्लास जो हमें बताती है. ठीक है, बट यहाँ पर हम एज ऑफ इनलाइटनमेंट में डिस्कस कर रहे हैं. ठीक है, नाउ हियर दिस पर्सन बिकम्स स्लाइटली रैशनल. ठीक है, and here what does he say? He says that like it's not religion who is telling us. ठीक है, so does it like of course no religion, not religion, not God, not even any representative of what, representative of let's say God does say us that this is right and this is this is wrong. It is something which is decided by individual. ठीक है, individual decides that what is right or wrong. Individual decides what is right or wrong. Now it becomes more subjective. ठीक है, मान लो मेरे पास पैसे नहीं है और मुझे भूख बहुत लगी है. ठीक है, और मैंने किसी के पैसे चुरा दिए, तो दिस इज राइट फॉर मी बट देन रॉन्ग फॉर अदर्स. राइट,
So the moment it comes to individual, individual deciding that what is right or what is wrong, it becomes more subjective. So it means that if Kant is saying that there is no institution, even state also is not going to decide that what is right, what is wrong, what is moral, what is immoral. Okay. If it, no institution is deciding, it's being decided by the human. In that case, there might be many such situations. Ki what is right for someone may be wrong for many others. Okay. So there he says, no, actually it is incorrect, that it is definitely decided by individual, but there are certain conditions. And what are those conditions? No involvement of self-interest. पहली कंडीशन तो यह है कि उसमें कोई सेल्फ इंटरेस्ट इन्वॉल्व ना हो, राइट? एंड द सेकेंड थिंग, इट शुड बी डिसाइडेड बाय सम रीजंस. नाउ ही ऑल्सो टॉक्स अबाउट रीजंस. That what objective or what intention do you have. So intention is something which is very important here the moment it comes to deciding the ethics or morality, right? And the third thing, okay, he says that it should be in universal interest, right? It should be universal interest. It should be in universal interest. अब यहाँ पे या मेट्रो में, सीपी में ऐसे बहुत लोग मिलेंगे आपको जो मेट्रो में बैठे रहते हैं, बोलते हैं हाँ मैं एमजी रोड पहुंच चुका, बस सीढ़ियाँ उतर रहा हूँ, है ना? ना इसने सुना ही नहीं कभी, सुना है ना? मतलब मेट्रो तो सिंबॉलिक है, कहीं पे भी मिल सकते हैं आपको, ठीक है? हाँ बिल्कुल करते हैं, हाँ निकल लिए बस. अरे आप तो सिर्फ इतना बोलते हैं कि निकल लिए. मुझे, मेरा एक दोस्त था, ठीक है, सो ही वॉज इन द फील्ड ऑफ मार्केटिंग एंड ही वॉज डैम सक्सेसफुल, बहुत ज़्यादा. मतलब ही स्टार्टेड हिज करियर विदाउट एनी डिग्री एज सच, ही वॉज सिंपली कॉमर्स ग्रेजुएट फ्रॉम वन ऑफ द कॉलेजेस ऑफ डी यू. एंड देन ग्रेजुअली दिस पर्सन स्टार्टेड बिकमिंग सो सक्सेसफुल कि विद इन, मतलब हम जिस समय वेले बैठे हुए थे उस समय उसकी इनकम जो है, मुझे लगता है महीने की जो है सैलरी उसकी 1-1.5 लाख रुपए उस समय हो गई थी. तो दैट पर्सन वॉज एक्सेप्शनली सक्सेसफुल. सो अच्छा ठीक है, दोस्त है तो फायदे ही होते हैं यार, नुकसान तो होता नहीं है कुछ, हमारा भी फायदा होता था, हम भी बड़े इंजॉय करते थे उसको. उस समय बहुत पुरानी बात है, उस समय मैं एक इंस्टीट्यूट 2007-08 की बात होगी मेरे हिसाब से, या उससे भी पहले की, उस समय भी कभी बार थोड़े पॉकेट मनी अर्न करने के लिए कुछ इंस्टीट्यूट्स में पढ़ा लिया करता था, ठीक है? तो अच्छा वहाँ पढ़ाता मैथ्स था, मैं ये भी बताता हूँ आपको, ठीक है? तो मैथ्स मेरा अभी भी अच्छा है यार, ऐसा नहीं है, मैथ्स अभी भी मैं सीसेट के लिए तो पढ़ा ही सकता हूँ और अच्छा ही पढ़ा लूँगा किसी टीचर से, इतना तो कहता हूँ. तो वो वहाँ पे कुछ होता था ना, फंक्शन होते थे एनुअल ऐसा कुछ, तो उस समय उसने कहा, जो डायरेक्टर थे उन्होंने कहा कि अरे अकेले मत आइए, अपने फैमिली को या दोस्तों को लेके आइए आप इसके लिए. तो और तो कोई दोस्त था नहीं आसपास, एक वही दोस्त रहता था, तो मैंने उसको बोला कि जा यार आ जाओ, लंच है, अच्छा खासा लंच है, स्टूडेंट के लिए तो लंच बहुत मायने रखता है, तो आप समझते हैं मैं क्या ही बताऊँ आपको, ठीक है? तो आ जाओ. उसने मुझे 2 घंटे जो है वेट कराया, और 2 घंटे में मतलब वो क्या बोलता था, मैंने फ़ोन किया तो हाँ मैं ऑफिस से निकला हूँ, ठीक है, थोड़ी देर के बाद फ़ोन किया कि कहाँ रह गए अनीस, तो वो कहता था कि मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ, अभी यहाँ पहुँचा हूँ, यहाँ पहुँचा हूँ, ऐसे बोलता रहा. जब लास्ट में मैं 2 घंटे के बाद मैं बहुत इरिटेट हो गया, मैंने बोला यार ये हद हो गई इस किसी चीज़ की, मैंने उसको बोला कि यार तुम जो है मैं ना अब घर आ रहा हूँ, ठीक है? तो बोला आप मत आइए, बस बस ना ताला मार के मैं ताला मार रहा हूँ अपने दरवाजे पर, मैं जा ही रहा हूँ, मैं आप वहीं आ रहा हूँ. तो मैं ना बात करते करते, उसका उनका घर जो है ज़्यादा दूर नहीं था, मैं पहुंच गया, कमरा ही था एक छोटा सा 1 BHK फ्लैट टाइप था. तो जब मैं पहुंचा उसके कमरे में, सो दैट पर्सन हैज़ जस्ट नाउ अराइव्ड एंड ही वाज ओपनिंग द लॉक ऑफ हिज रूम, ठीक है? मतलब वो अभी पहुंचा है, और पिछले 2 घंटे से मुझे जो है वो जो है बोले जा रहे हैं, गोली दे रहा है जिसको कहते हैं, हाँ सीधे शब्दों में कहे तो. अब यार मुक्के से पहले वाली भी एक स्टेज होती है.
समझ रहे हो? उससे पहले का भी एक स्टेज होता है, ठीक है? ठीक है, डायरेक्ट वायलेंस में नहीं पहुंचना चाहिए। वायलेंस के लिए पहले एक बैकग्राउंड बनाया जाता है, फिर इंसान वायलेंट होते हैं, ठीक है? ओके, फाइन। सो दिस पर्सन इज सेइंग कि एक्चुअली इट शुड बी इन यूनिवर्सल इंटरेस्ट, राइट? सो जैसे मैंने जो एग्जांपल दिया, क्यों दिया? क्योंकि बहुत सारे जो है प्रोफेसर्स इसका एग्जांपल देते हैं कि जैसे झूठ बोलना, ठीक है? झूठ जब भी हम बोलते हैं तो हमारा सबसे पहले क्या होता है कि हमारा सेल्फ इंटरेस्ट छुपा होता है उसमें, तभी हम झूठ बोलते हैं। और सेल्फ इंटरेस्ट के बाद जो है, जाहिर सी बात है, सेल्फ इंटरेस्ट की वजह से हम झूठ बोल रहे हैं, तो कहते हैं सबसे पहले कि अपना सेल्फ इंटरेस्ट तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, पहली चीज़। दूसरी, लाइक इट शुड बी डिसाइडेड बाई सम रीजन, देर शुड बी सम लॉजिक बिहाइंड एवरीथिंग, एंड देन फाइनली इट शुड बी इन द यूनिवर्सल इंटरेस्ट। सो हम एक चीज़ ले लेते हैं, जैसे पता नहीं, यहाँ पे मैं थोड़ा सा जो है मादा नहीं रखता हूँ उससे कान से, बट मैं हु एम आई टू बी कन्विंस और नॉट टू बी कन्विंस विथ हिज फिलोसफी, बट आई पर्सनली डू नॉट बिलीव लाइक यू नो इज इन दिस पर्टिकुलर थियोरी, बट पर्सनली आई एम टेलिंग यू दैट कई बार वो कहते हैं कि झूठ नहीं, झूठ बोलने से लाइक डेफिनेटली आपका अपना पर्सनल फायदा होगा, ठीक है? बट इट्स नॉट नेसेसरी दैट इट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड और रेस्ट ऑफ द सोसाइटी। बट वो कहते हैं कि अगर आप झूठ नहीं बोल रहे तो वो सबके इंटरेस्ट में होगा, ठीक है? अब अगर सभी लोग सच बोल रहे हैं तो वो सबके इंटरेस्ट में है, वो यूनिवर्सल इंटरेस्ट में, ऐसा मान के ऐसा चलते हैं, ठीक है? बट मुझे लगता है कि ऐसा है नहीं, लोगों को कई बार जो कई बार दूसरे के इंटरेस्ट में भी जो है झूठ बोलना पड़ता है। बट हाँ, वो भी किसी इंडिविजुअल को ही फायदा दे रहा है या किस कपल ऑफ पीपल लाइक एन आर गेटिंग बेनिफिटेड ऑफ इट, इट्स नॉट नेसेसरी दैट द होल यूनिवर्स इज गेटिंग बेनिफिटेड इफ यू हैव बीन टेलिंग अ लाई। बट दिस इज वॉट कांट सेज कि एक्चुअली इट शुड बी डिसाइडेड बाई दिस। सो व्हाट्स हिज डेफिनेशन ऑफ what is right or what is like, you know, morality? So the every act that you have been doing, every act that you know you have been doing, that should be decided by the individual, and while deciding it, like certain criteria must be followed, and what are the criteria that should be followed? So these are the criteria which should be followed. So this is his definition of the, you know, morality. Then it comes to another thing which is part of his morality, then, and that's about the study of duty. And in fact this theory itself is known as the study of duty. So and another theory is study of duty. So what's duty? यहां पे थोड़ा फर्क है, यहां दो स्कॉलर्स के बारे में मैं रेफर करूंगा। हीगल आपने नाम सुना है, ठीक है? एंड देन लाइक हीगल, एंड देन इट कम्स टू कांट। नाउ हीगल वाज ऑलवेज सेइंग कि ड्यूटी इज समथिंग व्हिच इज एक्चुअली टारगेटिंग, यू नो, द कंबाइंडली द ड्यूटी शुड बी डिसाइडेड ऑफ द सोसाइटी, ठीक है? दैट पर्सन कांत डज नॉट बिलीव इन दैट। अकॉर्डिंग टू कांत द ड्यूटी इज ऑल्सो समथिंग वेर द इंडिविजुअल्स आर देयर इन द सेंटर। अकॉर्डिंग टू कांत, हीगल ऐसा नहीं मानते हैं, बट कांत कहते हैं कि ड्यूटी इज ऑल्सो वेरी वेर द इंडिविजुअल इज देयर इन द सेंटर, राइट? हीगल, हाँ, हीगल कहते हैं कि सोसाइटी के कंबाइंडली वी कैन डिसाइड द ड्यूटी ऑफ द सोसाइटी, ठीक है? ही कांट सेज कि नो, इंडिविजुअली वी हैव टू डिसाइड द, मतलब नॉट वी, बेसिकली दैट इंडिविजुअल हिमसेल्फ और हरसेल्फ इज डिसाइडिंग हिज और हर ड्यूटी, राइट? सो कांत इज सेइंग कि इंडिविजुअल इज देयर इन द सेंटर, द फर्स्ट थिंग, एंड देन देयर आर टू वेज अगेन व्हेन इट कम्स टू डिसाइडिंग द ड्यूटी, ठीक है? एंड हियर देयर आर टू मोर थ्योरीज विच कम्स आउट ऑफ इट, एंड व्हाट आर दीज टू थ्योरीज? फर्स्ट इज हाइपोथेटिकल इंपेरेटिव्स, ठीक है? द फर्स्ट थ्योरी इज हाइपोथेटिकल इंपेरेटिव्स, हाइपोथेटिकल इंपेरेटिव्स। अब ये हाइपोथेटिकल इंपेरेटिव क्या है? हाइपोथेटिकल है जहां पे आपकी ड्यूटी, इफ योर ड्यूटी इज गाइडेड बाय सम सॉर्ट ऑफ ऑब्जेक्टिव, राइट, सम ऑब्जेक्टिव और सर्टेन डिजायर्स, देन इट इज कंसिडर्ड टू बी द हाइपोथेटिकल इंपेरेटिव। जैसे हाइपोथेटिकल, जैसे व्हाई यू गाइस आर स्टडी, ओनली क्वालिफाई, कौन है जिसको रैंक वन नहीं चाहिए? नहीं चाहिए, मिलेगा तो छोड़ दोगे? अच्छा आप तो, अच्छा चलिए ठीक है, मैं बता रहा हूँ इसकी बात भी, तो आप थोड़ा कम पढ़ रहे होंगे, आपको रैंक वन नहीं चाहिए,
कि आपको तो मुझे तो रैंक वन चाहिए नहीं, तो मैं थोड़ा कम पढ़ता हूँ। कौन है ऐसा जो लोग ये मान के चलते कि सिंस आई डू नॉट वॉन्ट रैंक वन एंड दैट्स वाई आई एम सपोज टू स्टडी लेस। आई थिंक आप जितनी मेहनत, अगर इफ़ यू गाइज आर रियली सीरियस फॉर योर अटेम्प्ट, इन दैट केस द मैक्सिमम इनपुट दैट यू कैन गिव यू आर गिविंग येस और नो। अब उसी में से किसी का रैंक वन आता होगा, किसी का रैंक जो है थाउजेंड कुछ आएगा। थाउजेंड वाले ने भी उतनी ही मेहनत की अपने पोटेंशियल के हिसाब से, अपनी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से, कि उसको भी रैंक वन आ सकता है। इसीलिए एग्जाम देने के बाद जो है जो लोग नहीं भी आ रहे हैं लिस्ट में, उनको भी यही लगता है क्या कि जब लिस्ट आएगी तो रैंक वन मेरा होगा। ठीक है, कितने लोग देते हैं? कुछ 15,000 लोग मेंस लिख रहे हैं। ठीक है, और 15,000 लोग जो मेंस लिख के आते हैं, जो भी 15,000 14,000 जो भी है, उन सबको लगता है 15,000 में चलो 3-4,000 बड़े ऑनेस्ट रहते हैं। ठीक है, क्योंकि वो प्रिपरेशन कर ही नहीं रहे होते। ठीक है, वो बैंकिंग की तैयारी कर रहे थे, पता चला चले गए प्री में और हो गया। अब तो जाहिर सी बात है, दे आर नॉट रेडी फॉर द मेंस। तो उसमें बहुत ऑनेस्ट लोग होते हैं। कुछ लोग तो उसमें भी होता है कि जो है कुछ कुछ पढ़ के 2-3 महीने में गाइड वाइड जैसे कॉलेज के लिए पढ़ के चले जाते हैं, लिख के आ जाते हैं, उनको लगता है हो जाएगा शायद, अच्छा गया है पेपर। जब क्रैश कोर्स जो लोग ज्वाइन करते हैं, क्रैश कोर्स पिछले 3 महीने, आई हेट दिस कंसेप्ट ऑफ क्रैश कोर्स। ठीक है, जो चीज़ 1.5 साल चाहिए उसके लिए 1.5 साल चाहिए, क्रैश कोर्स करा के नहीं होता है। ठीक है, जो आपने 1.5 साल करने के बाद अगर आपने क्रैश कोर्स किया तो समझ में आता है। ठीक है, तो बहुत लोग होते हैं, मैं तो बहुत मिलता हूँ ऐसे, जो लोग बैंकिंग की तैयारी कर रहे थे, SSC कर रहे थे, प्री निकल गया। ठीक है, और प्री निकल गया तो उसके बाद आते हैं कि जल्दी जल्दी कुछ ज्वाइन करके देते। और ऐसे इक्के दुक्के महारथी होते हैं जो निकाल भी लेते हैं। ठीक है, इक्के दुक्के मतलब कुछ ऐसे लोग होते हैं जो थोड़ा पहले से प्रिपेयर कर रहे थे, वो लोग निकाल भी लेते। एक तो लड़के से मैं ऐसे मिला हूँ, 113 रैंक था, तुषार गुप्ता। ठीक है, उसने जो है बहुत 6-7 महीने की प्रिपरेशन में उसने निकाल दिया था। ठीक है, तो और वो भी मतलब जिस फेज़ में था, अब उसने जो बताया मुझे घर जाके तो मैंने देखा नहीं, बड़े डिप्रेशन वाले एज में था और कुछ नौकरी चली गई थी और सडनली फिर प्रिपेयर करना शुरू किया। बट ठीक है, उसके साथ कुछ उनके साथ कुछ पॉजिटिव फैक्टर्स भी थे। पॉजिटिव फैक्टर्स में जैसे उनकी सिस्टर ने ऑलरेडी क्लियर कर रखा था और अच्छी रैंक थी उनके पास, वही ऑप्शनल पेपर उनका भी था, तो बहुत सारी चीज़ें थी। अदरवाइज़ यार उतना वक्त तो लगता है, क्रैश कोर्स वाला आइडिया काम नहीं करता। ठीक है, मोरल कमिंग बैक टू द पॉइंट। ठीक है, जो ड्यूटी है, लाइक यू नो, सो व्हेन इट कम्स टू डिसाइडिंग ड्यूटी, देर इज समथिंग विच इज कॉल्ड एज हाइपोथेटिकल इम्परेटिव। हाइपोथेटिकल क्या है कि मुझे ये करना है। ठीक है, एंड दैट्स वाई यू हैव बीन वर्किंग फॉर दैट, मतलब यू हैव बीन डिसाइडिंग योर ड्यूटी एज पर द गोल और द ऑब्जेक्टिव। ठीक है, वो बड़ा हाइपोथेटिकल है, वो जो है कान सही नहीं मानते हैं। वो कहते हैं कि जहाँ पे भी डिज़ायर है, मतलब योर ड्यूटी इज बीइंग गाइडेड बाय द डिज़ायर्स बाय एनी पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव, राइट, देन इट इज़ ए काइंड ऑफ हाइपोथेटिकल इम्परेटिव। देन इफ इट इज़ नॉट करेक्ट, लाइक व्हेन इट इन टर्म्स ऑफ डिसाइडिंग द ड्यूटी, देन वॉट इज करेक्ट, देन ही सेज कैटेगोरिकल इम्परेटिव। नो, ही सेज कि दिस इज इनकरेक्ट। इफ योर ड्यूटी इज बीइंग गाइडेड by your personal desire and the objective and you believe ki this is the duty, theek hai, then it is incorrect. Categorical imperatives. Then the second theory is categorical imperatives. Kiska? History mein hai fayda, theek hai. Jab hum enlightenment mein pahunchenge tab main aapko bataunga isme, theek hai. So उस पर भी आएंगे। ठीक है, कैटेगोरिकल इम्परेटिव्स। ठीक है, नाउ व्हाट इज दिस कैटेगोरिकल इम्परेटिव्स? अगेन द सेम थिंग ही सेइंग कि व्हेन इट इज बियॉन्ड द सेल्फ इंटरेस्ट एंड देन यू हैव बीन प्लेइंग एनी ड्यूटी, देन इट इज, सॉरी, देर आर मेनी थिंग्स वी हैव बीन डूइंग बियॉन्ड, लाइक यू नो, आई विल जस्ट, व्हेन इट कम्स टू आवर डेफिनेशन ऑफ इनलाइटनमेंट, देन आई विल टेल यू दैट, लाइक हाउ डज ही सी इनलाइटनमेंट। सो ही सेज कि व्हेन यू हैव बीन डूइंग द ड्यूटी beyond what, beyond self interest, self interest, then it is called as sort of, exactly, categorical imperatives mein aayega, categorical imperatives. उसमें फेम वेम जो भी है वो भी
हाँ बिल्कुल हो सकता है, ठीक है। अब ये देखो, मैंने क्यों कहा इनकी फिलॉसफी को हम जो है मेटाफिजिक्स में क्यों रखते हैं, ठीक है। समटाइम्स इट बिकम्स वेरी आइडियल, ठीक है, क्योंकि हम जो मोरालिटी, हम जब लाइक व्हेन वी डिस्कस अबाउट मोरालिटी, व्हेन वी हैव बीन डिस्कसिंग अबाउट ड्यूटी, दीज आर कपल ऑफ थिंग्स वेयर लाइक वी फाइंड वेरी लेस एप्लीकेबल, एंड दैट्स द रीजन बिकॉज ऑफ हाउ ही बिलीव्स दैट वी आर नॉट लिविंग इन द एज ऑफ इनलाइटनमेंट। बिकॉज उनके हिसाब से अगर चीज़ें ऐसी चल रही है, देन ओनली वी कैन टॉक अबाउट द रियल इनलाइटनमेंट, बट अनफॉर्चुनेटली थिंग्स आर नॉट मूविंग एज पर दिस, एंड दैट्स व्हाई ही डज नॉट बिलीव इट इज़ द एज ऑफ इनलाइटनमेंट। ये क्वेश्चन पूछा भी है ना एक साल, कि वॉल्टेयर का स्टेटमेंट वो करके पूछा था, एक बार देखिएगा आप, कि वी आर नॉट लिविंग इन द एज ऑफ इनलाइटनमेंट, ऐसा करके क्वेश्चन फ्रेम भी किया था। एनी वेज, आल कम टू दैट पॉइंट, ठीक है, दिस इज ऑल्सो पार्ट ऑफ यू नो ये। ओके, सो बेसिकली इफ इट इज लाइक दिस, अल्टीमेटली हाउ कैन यू लाइक इफ ही इज डिफाइनिंग द मोरालिटी इन दिस वे, इफ ही इज डिफाइनिंग द ड्यूटी इन दिस वे, सो डोंट यू थिंक दैट दिस पर्सन इज ऑल्सो फोकसिंग ऑन द सेम थिंग, ह्यूमैनिटी? When he does not talk about self-interest, rather he promotes the interest of the society or the world, in that case he is also dealing with that concept of humanity, that ultimately we should try to take care of humanity. So that's the again coming in the core of core of his philosophy or his idea. So he just talked about the universal principles for everything, okay, universal principle, and but that universal personal principle should be decided by self. It should not be imposed by someone, it should be decided by self. Got the point? आप खुद से तय करिए कि मैं ये duties तय करूंगा, ये मेरी ये ethics होगी, ये morality होगी. That's the thing he is saying. So that's how we can say कि this person is basically talking about a kind of very ethical world, right? Where everybody is being guided by एथिक्स और मोरालिटी। ये कुछ वैसा ही है जैसे आप जब इंटरव्यू देने के लिए जाएंगे सिविल सर्विसेज का, आपसे पूछेंगे, पूछा जाएगा, व्हाई डू यू वांट टू ज्वाइन सिविल सर्विसेज? देखो आंसर देर, वो आपको भी पता है। हाँ तो मैं भी वही बोल रहा हूँ, आई एम ऑल्सो लाइक यू नो टॉकिंग अबाउट दैट कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन दीज टू, मैं भी तो वही बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, सो दिस वॉज द सेकेंड आइडिया, ठीक है, दैट वी आर सपोज टू डिस्कस, दैट्स अबाउट लाइक फाइन, सो दिस इज द सेकेंड फिलर, इज दैट क्लियर? लाइक ही इज टॉकिंग अबाउट अ काइंड ऑफ वेरी लाइक यू नो ए सोसाइटी वेर द इंडिविजुअल्स आर डिसाइडिंग देयर मोरालिटी, देयर ड्यूटी बाय देयर ओन, इट्स नॉट बींग गाइडेड बाय द सेल्फ इंटरेस्ट, रादर इट इज लाइक यू नो इफ द इंडिविजुअल्स आर बिलीविंग इन द ह्यूमैनिटी प्रिंसिपल, राइट, दे डू ट्राई टू डू लाइक यू नो दे डू ट्राई टू डू देयर ड्यूटीज इन द बेनिफिट और फॉर द लाइक यू नो फॉर द गुड्स ऑफ द ह्यूमन बींग और द मैन काइंड, देन ओनली इट इज कंसिडर्ड टू बी ड्यूटी। मतलब आप अगर अपने एग्जाम के लिए पढ़ रहे हैं और अगर आपका जो है कैटेगोरिकल इंपेरेटिव नहीं है, तो फिर वो ड्यूटीज में काउंट नहीं आता, वो सेल्फ इंटरेस्ट में काउंट होगा, लाइक दिस इज व्हाट ही सेइंग, राइट। द नेक्स्ट, इसमें बहुत सारी चीजें हैं, मैं तो इंडियन फिलोसफी से बार बार मिला रहा हूँ इनको, बहुत सारी जैनिज्म से बहुत सिमिलरिटीज, निष्काम, हाँ बिल्कुल है, हाँ एग्जैक्टली, वो कहते हैं कि आप जो इनलाइटनमेंट कहते हैं ना, ये तो इनलाइटनमेंट कुछ लोगों का इनलाइटनमेंट है, ठीक है, ये आम लोगों का इनलाइटनमेंट है ही नहीं। थर्ड, फिलॉसफी ऐसे ही होती है, लोगों को फंसा देती है, अच्छा किया। देन इट कम्स टू द थर्ड आइडिया, फ्रीडम। I must tell you here कि this person has never spoken anything directly about state, ठीक है, so when it comes to state specifically or when it comes to reference of state, that comes under this freedom wala issue, ठीक है, this is like you know next idea, and here like you know we are more getting connected with this idea of enlightenment or the framework of enlightenment, right? This is the third one. The third important ideas are third, like the which where I told you the polity. Okay. So basically, that concept of freedom is falling, and in fact, he's talking about freedom. So when it comes to the discussion over state and the society, it's mostly come under this particular idea, freedom. Now, what is freedom according to him? When there is no imposition of ideas by any institution existing in this world, that's called as freedom. Dwarak,
when there is no imposition of any ideas by any institution over any individual, then it is called as freedom. इसका मतलब जो मुझे अच्छा लगता है मुझे करना चाहिए, ठीक है, आप फिर से वही मैं हुआ, हाँ ये लिबर्टी है, ठीक है, बट वही बात है, ठीक है, उनका कहना है कि देयर शुड नॉट बी एनी इंस्टीट्यूशन विच इज गाइडिंग और विच इज टेलिंग यू कि दिस इज फ्रीडम, देयर शुड नॉट बी एनी इंस्टीट्यूशन विच इज सपोज टू गिव यू सम अमाउंट ऑफ फ्रीडम, नो, लाइक देयर शुड नॉट बी एनी रिस्ट्रिक्शन, ठीक है, देयर शुड नॉट बी एनी रिस्ट्रिक्शन ऑन एनी वन, राइट, नो रिस्ट्रिक्शन एट ऑल, नो रिस्ट्रिक्शन एट ऑल, तो इट मीन्स दैट वी आर टॉकिंग अबाउट कंप्लीट फ्री इन अ फ्री इंडिविजुअल. सर, तो ये भी स्टेटलेस सोसाइटी की बात करते हैं, कोई स्टेट कुछ नहीं है. ऐसा नहीं है, मैं आता हूँ स्टेट वाले पॉइंट पे, मैं आता हूँ. ये बोलते हैं कि कोई भी किसी भी तरीके का रिस्ट्रिक्शन नहीं हो, वो है फ्रीडम. तो इसका मतलब है वी आर टॉकिंग अबाउट अ वेरी व्हाट काइंड ऑफ एनार्की हो जाएगा वो. तो फिर अगेन दिस पर्सन इज वेरी मच डीलिंग विद द मोरालिटी, देन ही अगेन सेज द सेम थिंग कि दैट रिस्ट्रिक्शन शुड बी इम्पोज्ड, रिस्ट्रिक्शन शुड बी इम्पोज्ड बाय सेल्फ, खुद से रिस्ट्रिक्शन लगा लो, मतलब मेरी मर्जी हो रही है सबको गोली चला के मार दूं, ठीक है, तो वो नहीं है, वो फ्रीडम नहीं है. फ्रीडम जहाँ पे आप वही है, फिर सारी बातें वही अगर अप्लाई कर दो, जहाँ पे मोरालिटी है, ठीक है, दैट कंट्रोल्स फ्रीडम एंड इट शुड बी सेल्फ इम्पोज, दैट्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, राइट. सो देयर शुड नॉट बी एनी स्टेट विच इज गिविंग यू सम रिस्ट्रिक्टेड फ्रीडम एंड यू हैव बीन एंजॉयिंग इट, दैट्स नॉट फ्रीडम अकॉर्डिंग टू हिम. अब ये मत पूछना मैं सही है या गलत है, मैंने कभी नहीं कहा कि मैंने सही है या गलत है, ये कांत महोदय कहते हैं, मैं नहीं कहता हूँ, ठीक है. तो अकॉर्डिंग टू हिम द फ्रीडम इज लाइक दिस, ठीक है, एंड विद इन दिस ही जस्ट डज डिस्कस अबाउट स्टेट. सो व्हाट इज स्टेट अकॉर्डिंग टू हिम, व्हाट इज स्टेट? सो ही नेवर रिजेक्ट्स द आइडिया ऑफ स्टेट, ही सेज दैट स्टेट शुड बी देयर, बट देन ही सीज द लाइक यू नो ही सॉ द स्टेट इन अ वेरी डिफरेंट फ्रेमवर्क, ठीक है. Now, when it comes to this idea of freedom, so within this, he talks about definitely state. And he is to some extent convinced with this idea that state is not something which naturally evolved or originated. Rather, the way Rousseau has said about that social contract and the coming of state, as a kind of mutual agreement between the, ruling power and then subjects, those who are being ruled. So he says ki yeah, state might have come like because of that, but then he says ki state is something which is the way you have been, like some people are saying ki by the time of medieval the role of state or the nature of state has completely changed. He is not convinced with that. He says ki state has not enslaved people and state should not enslave people. Matlab, he talks about the individual existence of both state and people. सॉरी, नहीं, जर्मनी, प्रसा, वो बोलते स्टेट और इंडिविजुअल दो अलग अलग चीज है, ठीक है. स्टेट क्या करता है मैं आपको बताऊं, उनके कांत के हिसाब से स्टेट जो है, ऐसा तो है नहीं, कांत भी बोलते थे कि हर आदमी इतना ही मोरल, इतनी ही मोरालिटी फॉलो करता हो, इतना ही ड्यूटी कॉन्शियस हो, ऐसा नहीं हो सकता है. So the moment somebody is not very duty conscious or somebody is not being guided by morality or ethics, in that case this person is going to be very free, because he talks about freedom, he gives great importance to freedom and wo kehte hain ki freedom sabke paas honi chahiye. To agar main apni freedom ko galat tarike se define karta hu, iska matlab hai ki when I'll be enjoying my freedom, undoubtedly it's going to be problematic for others. Dusre ki freedom hamper karega. To ye kehte hain state ka role kya hota hai. स्टेट का रोल होता है टू सेव द फ्रीडम ऑफ दिस पर्सन फ्रॉम ऑल दोज पीपल, दोज हु आर नॉट वेरी कॉन्शियस फॉर देयर फ्रीडम, दोज हु आर नॉट वेरी एथिकल फॉर देयर फ्रीडम. स्टेट बेसिकली सेव्स देम, प्रोटेक्ट देम, राइट, फ्रॉम दोज काइंड ऑफ पीपल. दैट्स व्हाई ही डज नॉट बिलीव दैट स्टेट इज ए नेसेसरी एविल.
ये स्टेटमेंट पूछ सकते हैं यूपीएससी वाले, लाइक मेनी स्कॉलर्स दे बिलीव दैट स्टेट इज़ ए नेसेसरी एविल. मतलब स्टेट कभी भी कुछ पॉजिटिव चीज़ों के साथ तो नहीं हो सकता, बट फिर भी मजबूरी है, हमें स्टेट अपने ऊपर रखना पड़ेगा. ये बोलते ऐसा है नहीं. स्टेट इज अकॉर्डिंग टू कांत, स्टेट इज नॉट ए नेसेसरी एविल. एविल, EVIL, एविल. And at the same time, he says that state is also not the supreme power. Evil, yes, Satan, Satan, samajhte? State does not have supreme power. Does not have supreme power. Does not have supreme power. मतलब स्टेट के पास सुप्रीम पावर क्या, बिकॉज अल्टीमेटली स्टेट इज ऑल्सो बींग रन बाई सर्टन इंडिविजुअल्स, एंड सिंस दोज इंडिविजुअल्स आर वेरी पर्टिकुलर अबाउट देयर राइट्स, देयर ड्यूटीज एंड ऑल सच काइंड ऑफ थिंग, एंड दैट्स हाउ वी कैन से दैट स्टेट इज समथिंग और काइंड ऑफ इंस्टीट्यूशन विच इज इंजॉइंग लिमिटलेस पावर. ही डज नॉट बिलीव इन दैट. सो अकॉर्डिंग टू हिम स्टेट शुड बी देयर. ठीक है, तो वो मार्क्स की तरह कोई स्टेटलेस सोसाइटी की बात नहीं करते, वो बोलते स्टेट होना चाहिए, और जो लोग स्टेट में मतलब गवर्नमेंट में जो लोग खासकर हैं, दे शुड बी रेगुलेटेड बाय देयर ओन एथिक्स एंड मोरालिटी. और वो क्या डेफिनेशन एथिक्स और मोरालिटी की वो आप समझते हैं. ठीक है, एंड सो अकॉर्डिंग टू देम लाइक स्टेट शुड बी देयर, एंड स्टेट शुड हैव सम लिमिटेड रूल. व्हाई? बिकॉज पीपल आर डिफाइनिंग देयर ओन थिंग्स इन सच अ वे, राइट, दैट द स्टेट इज एक्चुअली state does not require to play a greater role as such in society, because people are very much conscious about their duty, about their ethics, their morality. तो हमको बहुत एक powerful state की ज़रूरत है नहीं. तो एक छोटा सा भी state होगा, मतलब government, of course state और government दो अलग अलग चीज़ें हैं. तो he talks about a kind of minimal government which is just regulating and protecting the people, nothing else. This is what, like, you know, he says. So that's one thing, like one idea. And then in order to connect his, like, you know, this philosophy, or in order to connect some other ideas with his philosophy, he talks about war also, specifically the international war. You understand that period which is full of wars, huh? Origin of state mein wo convinced hai ki it's a mutual agreement hai, consensus hai logon ke beech mein, jiski wajah se aata hai. He is convinced with that idea. But wo kehta hai ki jis tarike ki grooming wo bata rahe hain रूसो और बाकी, ये नहीं मानते. वो बोलते हैं कि ग्रेजुअली स्टेट अपियर्ड एज ए नेसेसरी एविल. मतलब वी कैनॉट थ्रो आउट द स्टेट कम्प्लीटली, वी हैव टू हैव द स्टेट, बट एट द सेम टाइम देर आर सर्टन नेगेटिव एस्पेक्ट्स ऑफ द स्टेट एंड वी कैनॉट रिमूव देम, वी कैनॉट अबॉलिश देम. ही डज नॉट बिलीव दैट स्टेट हैज ग्रूम्ड इन दिस मैनर. फ्रेंच रेवोल्यूशन में उल्टा आप कह सकते हैं, इनका इन्फ्लुएंस जो है फ्रेंच रेवोल्यूशन पे बहुत है. He hasn't talked about the social contract theory. He is saying he was very influenced by Rousseau. ठीक है, कांत जो है रूसो को बहुत पढ़ते थे, और रूसो ऑलमोस्ट ऑल द फिलोसफर्स लाइक कंटेम्प्रेरी फिलोसफर्स वर बींग स्टडीड बाई हिम. एंड लाइक वेन इट कम्स टू दिस, ठीक है, ही हैज स्टडीड अबाउट हॉब्स, ही हैज टॉक्ड अबाउट लॉक, ठीक है, और रूसो सबके बारे में बात करते हैं, और सबकी फिलोसफी से थोड़ा थोड़ा उन्होंने लिया है. तो जो स्टेट के ऑरिजिन के लिए कहते हैं कि जो है स्टेट पहले नहीं था, हम मिडिवल पीरियड में स्टेट को कैसे देखते थे, स्टेट को किसने बनाया है, किसने, गॉड ने बनाया है. मिडिवल पीरियड में हम स्टेट को जो है गॉड का क्रिएशन मानते थे. तो हम जब कोई चीज़ गॉड भगवान ने बनाया, तो फिर हम उसको तो उसके खिलाफ तो जा ही नहीं सकते ना. हम कैसे जा सकते उसके खिलाफ, जा सकते हैं क्या? जो चीज़ भगवान ने बनाई हम उसके खिलाफ नहीं जा सकते. ठीक है, तो इस आइडिया से वो भी सहमत नहीं है कि किसी चीज़ को भगवान ने बनाया. लाइक ही इज रेडी टू एक्सेप्ट दिस आइडिया दैट स्टेट इज एक्चुअली ए मैनमेड और ह्यूमन मेड क्रिएशन, ह्यूमन मेड इंस्टीट्यूशन. बट देन अगेन अकॉर्डिंग टू देम रेस्ट ऑफ द फिलोसफर्स, स्टेट ओवर द पीरियड अपियर्ड एज ए काइंड ऑफ बैड इंस्टीट्यूशन, दैट ही डज नॉट बिलीव. ओके फाइन. देन ही लाइक यू नो देर आर सम अदर थिंग्स इन हिज फिलोसफी, लाइक ही टॉक्स अबाउट वॉर. Since this particular period is known for several wars, specifically in Europe,
एंड दैट्स वाई ही वॉज वन पर्सन हैड बिन क्रिटिसाइजिंग अलॉट द वॉर्स एंड ही ऑलवेज यूज टू से कि देर विल बी वन डे वेन ऑल दीज कंट्रीज और द नेशंस और नेशन स्टेट्स वुड अंडरस्टैंड द सिग्निफिकेंस ऑफ इकॉनमी एंड देल रियलाइज कि ईदर दे आर सपोज टू गिव प्रेफरेंस टू इकॉनमी और द वॉर एंड देल रियलाइज कि इट्स मोर इंपॉर्टेंट टू गिव प्रेफरेंस टू द इकॉनमिक प्रॉस्पेरिटी एंड डेवलपमेंट एंड दैट डे देल स्टार्ट अवॉइडिंग द वॉर्स ओनली फॉर दिस रीजन कि द मोमेंट दे आर गेटिंग इन टू द वॉर्स देयर कंट्री विल सफर इन टर्म्स ऑफ इकॉनमिक डेवलपमेंट. तो सही कह रहे हैं, आज तो हो ही रहा भाई, हम जो है नहीं जाते, लड़ना चाहते भी हम तब नहीं जाते हैं. आपको पता है कि एक अगर फुल फ्लेज्ड वॉर कहाँ कर रहे हैं, नहीं हम अभी की बात, उसने कहा कांत ने कहा था कि एक दिन हम समझेंगे, तो मैं कह रहा हूँ कि वो एक दिन आज है, हम जा रहे हैं. आपका मन करता है पाकिस्तान से लड़ने का, नहीं लड़ करता है यार, क्या बात कर रहे हैं, इंटरव्यू से बाहर कर दी था. हम नहीं जाते हैं लेकिन ठीक है, वी हैव मेनी कॉन्फ्लिक्ट विद पाकिस्तान. देन आपको क्यों लगता है हम पत्थर से क्यों लड़ रहे हैं चाइना वालों के साथ, नहीं सस्ते होते हैं और सबके साथ बहुत कुछ नुकसान का भी कोई नहीं, सर ही फूटेगा ना ज़्यादा से ज़्यादा और क्या हो जाएगा किसी का, तो हम पत्थर से लड़ रहे हैं. वॉर एक बार अगर आप किसी फुल फ्लेज वॉर में चले गए तो इसका मतलब है कम से कम 30-40 साल पीछे, ठीक है 30-40 साल पीछे कम से कम. और किसी की स्टडी है अगर फुल फ्लेज वॉर में, अब देखिए अमेरिका के पास बहुत रिसोर्सेज है, ठीक है हमारे पास जो डेवलपिंग कंट्रीज है उसके पास इतने रिसोर्सेज है नहीं, तो जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है वो लोग जानबूझ के नहीं लड़ना चाहते हैं. हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर एक बार चले गए ऐसे ही वॉर के वजह से ट्रू, जहाँ जहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये चीज़ें हैं ये कंडीशंस है उसमें वॉर का बहुत बड़ा रोल है, खासकर यूरोपियन कंट्रीज में बहुत सारे कंट्रीज. आप जर्मनी को देख लो, तो जर्मनी तो खैर बाद में इम्प्रूव किया उसने, लेकिन जब भी वॉर होगा उसका नेगेटिव आउटकम्स तो बहुत क्लियर होंगे. हाँ ब्रिटेन एट वन पॉइंट ऑफ टाइम इट वॉज ए वर्ल्ड पावर, बट देन द काइंड ऑफ वॉर्स दे वर गेटिंग इन्वॉल्व. खैर ब्रिटेन के नीचे जाने के पीछे में अमेरिका का भी बहुत बड़ा हाथ है, ठीक है ऐसा नहीं कि अकेले वो चला गया, बट दोनों चीज़ें साइमल्टेनियसली हुई है. मतलब एट वन हैंड अमेरिका इमर्ज एज अ सुप्रीम पावर, आई एम टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ इकॉनमी, और ब्रिटेन दूसरी तरफ वो नीचे चले गए, ठीक है ओके. देन वन मोर थिंग ही टॉक्स अबाउट द गवर्नमेंट, द सेपरेशन ऑफ पावर, ठीक है सेपरेशन ऑफ पावर वो तो आप भी जानते हैं. सेपरेशन ऑफ किसने, नहीं डायरेक्टली मॉन्टेस की बात नहीं करते हैं इसके बारे में. सेपरेशन पावर दैट्स अबाउट एग्जीक्यूटिव जुडिशरी एंड लेजिस्लेटिव, ठीक है अब इनके भी रूल्स पे बहुत बात करता है कि क्या रूल्स होने चाहिए, मैं उतना नहीं जाऊंगा, ठीक है दैट्स व्हाट कॉल इज सेपरेशन ऑफ पावर लाइक ही. सो व्हेन इट कम्स टू अंडर फ्रीडम राइट, व्हेन ही डिस्कसेस अबाउट फ्रीडम ही डज टॉक अबाउट द गवर्नमेंट एंड देन ही टॉक्स अबाउट सम ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द गवर्नमेंट एंड द गवर्नमेंट इज दैट ऑर्गेनाइजेशन और दैट इंस्टीट्यूशन विच डज ट्राई टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट और द इंटरेस्ट ऑफ मैनकाइंड और द ह्यूमन बींग्स, ठीक है दैट्स द डेफिनेशन ऑफ गवर्नमेंट फॉर हिम, ठीक है. मिनिमल रोल में इमेजिन करते हैं, बहुत पावरफुल या डोमिनेंट गवर्नमेंट कभी इमेजिन नहीं करते हैं, ठीक है तो ये है कुछ थोड़ा यूनिवर्सल है उनका, यूनिवर्सलिस्टिक नेचर जो है उनकी फिलॉसफी का है. सो दीज आर लाइक यू नो मेन थीम्स ऑफ द मेन फिलॉसफी ऑफ इमैनुअल कांत, बट देन इट कम्स टू लाइक यू नो हाउ कम वी कैन फिट दीज आइडियाज इन इनलाइटनमेंट. Enlightenment and Immanuel Kant. Enlightenment and Immanuel Kant. क्यों पक गए क्या यार? पूरा तो नहीं कर पाएंगे, शुरू तो करेंगे. हाँ बाकी कल खत्म करेंगे, ठीक है ओके. कल लाइक ही सेज फॉर इनलाइटनमेंट इनलाइटनमेंट या कांट सेज फॉर इनलाइटनमेंट दैट इनलाइटनमेंट इज मैन्स इमर्जेंस फ्रॉम हिज सेल्फ इंपोज्ड इमेच्योरिटी. इनलाइटनमेंट इज मैन्स इमर्जेंस फ्रॉम हिज सेल्फ इंपोज्ड इमेच्योरिटी.
अकॉर्डिंग टू कांत इनलाइटनमेंट इज मैन्स इमर्जेंस फ्रॉम हिज सेल्फ इम्पोज्ड इमेच्योरिटी. उनके हिसाब से अकॉर्डिंग टू कांत मेजॉरिटी ऑफ द पीपल आर लेजी एंड कोवार्ड. कांत के हिसाब से दुनिया में ज़्यादातर आदमी कैसे होते हैं? लेजी होते हैं, ठीक है, और क्या होते हैं? कोवार्ड होते हैं, डरफूक, कामचोर और डरफूक. ऐसे आदमी इनलाइटनमेंट के लिए बने ही नहीं है, ठीक है, ऐसे आदमी इनलाइटनमेंट के लिए नहीं बने. अब क्या है ये लेजीनेस और वो क्या है? जैसे लेजीनेस का एक डेफिनेशन ये होता है कि, बहुत अच्छा एग्जाम्पल मिला, ठीक है, मैंने कहा कि जो है आप पिछले 10-12 साल के पेपर्स बहुत अच्छे से देखिए, ठीक है, इतना देखिए कि आपको याद हो जाए, ठीक है. फिर बच्चों ने पूछा कि फिर फ़ायदा क्या है उसका? तो बोले फ़ायदा ये होगा उसका कि जब आप कंटेंट पढ़ेंगे तो विल बी एबल टू फिगर इट आउट कि व्हाट इज़ रेलेवेंट व्हाट इज़ इररेलेवेंट, है ना. तो बोले अच्छा ये है, तो इसका तो एक आसान तरीका, क्या, मैं बुक लेके आ जाता हूँ, आप मार्क कर दीजिए, है ना. ये टेंडेंसी तो देखी होगी. मैं इस एटीट्यूड से इतना दुखी हो जाता हूँ लोगों के, ठीक है, कि अगर आपको वो भी मैं ही मार्क करके दूं तो आपको क्यों लगता है कि आपका यूपीएससी निकल जाना चाहिए? लेकिन अगर आप ये बोल देंगे तो नाराज हो जाएंगे लोग, ठीक है. मैं हर किसी को ये सजेशन देता हूँ कि यार आप सबको पेपर इतना देखना चाहिए कि आपको कंटेंट पढ़ते समय ये खुद समझ में आए कि ये है रेलेवेंट या इररेलेवेंट है, ठीक है. सो अल्टीमेटली व्हाट हैपेंस, लाइक एवरीबॉडी, बिकॉज आई एट वन पॉइंट ऑफ टाइम, ठीक है, आप सोचिए ना कि एट वन पॉइंट ऑफ टाइम आई वॉज सो इरिटेटेड और लाइक इरिटेटेड ऑफ दिस पर्टिकुलर हैबिट ऑफ मार्किंग ऑन उपिंदर सिंह, बिकॉज इट्स अ बल्की बुक, स्टूडेंट्स डू नॉट वॉन्ट टू रीड इट, तो बोलते आप मार्क कर दीजिए. अब मैं मान लीजिए चैप्टर्स मार्क कर दूँ, कोई फर्क पड़ेगा? तो जितने भी चैप्टर्स हैं वो सारे इंपॉर्टेंट हैं, उन चैप्टर्स के अंदर जो है वो हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि ये चीज़ काम की है या नहीं काम की. फिर मैंने उसके नीचे भी मार्क करना शुरू किया, फिर मैंने देखा कि कुछ लोग हैं जो इसके भी सोल्यूशन के साथ आ गए. उन्होंने क्या किया, उन्होंने पेज नंबर और उसके नाम लिख के जो है पूरी PDF ही इशू कर दी कि ये है उपिंदर सिंह में काम की चीज़. बच्चे खुश हो गए कि देखो ये सर बहुत सही है, ठीक है, इन्होंने मार्क करके दे दिया हमें, अब हमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है. आप जिस दिन आपको ये लगा कि ही हैज़ डन समथिंग वेरी गुड फॉर यू, आई एम टेलिंग यू, उसी दिन आप अपना UPSC का रिजल्ट ख़राब कर लिया आपने. आपको जब तक खुद नहीं समझ में, क्योंकि किसी एक पैराग्राफ में भी ऐसा नहीं होता है कि हर वो चीज़ आपके काम का है. उसमें भी हो सकता है कि सिर्फ 4 लाइनें आपकी काम की और बाकी चीज़ें यूजलेस है, बेकार है. लेकिन नहीं, आपको तो चाहिए कि हम ये कोई मार्क करके दे दें. वही है, तो कांत भी कहते हैं यही चीज़ कि लोग इतने लेजी हैं कि वो कंसर्न ही नहीं है इस चीज़ को लेकर. और दूसरा, जो लोग लेजी नहीं है वो लोग डरे हुए हैं, ठीक है, बिकॉज स्टेट से और रिलीजन से. आपको भी पता है कि रिलीजन पे क्वेश्चन पूछेंगे, हम पहले इनलाइटनमेंट में बात कर चुके हैं कि द मोमेंट यू आस्क क्वेश्चंस एंड यू नो दैट व्हाट इज गोइंग टू बी योर डेस्टिनी, देर आर हाई चांसेस दैट विल बी किल्ड, यू विल बी बर्न, यू विल बी हैंग, लाइक एनीथिंग मे हैपन. सो Kant is saying ki actually we have been living in this kind of world. So that's the reason because of what? Like, you know, there is no possibility of enlightenment. Matlab, he doesn't say there's no possibility of enlightenment. He is saying ki actually in this particular period there is no enlightenment as such. And he says ki actually it is the freedom which leads to enlightenment. It is the freedom which leads to enlightenment, but that freedom does prevail in the society. Whether this, this freedom does prevail in the society, and he is answering himself, no, this this is not this does not lead to any kind of enlightenment. And in fact he very categorically says that everywhere there are restrictions on freedom, everywhere there is restriction of freedom. Why? Because as per his definition of freedom, like, there should be absolute freedom among, like, you know, absolute freedom to the people, and they should decide by their own imperative. The categorical imperatives, ठीक है. So basically people should decide that what is their limit, what restrictions should be there over it. So that's the reason because of what he's saying, कि actually whatever the ideas that those which are defining enlightenment, they are still not present in this world. So what is there? He
He is saying that there are only some people, they are enlightened and they are the leaders of this enlightenment, and they are just trying to pull rest of the world towards the enlightenment. But the society, specifically Europe, is in process towards enlightenment. This age itself is not the enlightened age. That's what he says. The leader who is actually leader who allows men complete independence, that leader himself is enlightened, but unfortunately people are not enlightened. ठीक है, so that's the reason because of what we are still in process of enlightenment, and उनके हिसाब से थोड़े दिन के बाद हमें enlightenment मिलेगा. अब वो मिलता या नहीं मिलता वो subject है. हाँ, जैसे हमने मतलब इसमें ये है कि आप अपने आप से restriction लगा दी चाहिए. हाँ, हो जाएगा, हो सकता है. वो फिर एक सेट ऑफ रूल ही हो जाएगा, फिर बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, हो सकता है, हो जाएगा बिल्कुल. कान से पूछेगा जाके आप. ठीक है, देखिए नहीं, कैसे ऐसा हो सकता है. अब क्लास है, वरना इसका बहुत सही एग्जांपल था मेरे पास देने के लिए. आई ओपनली आई कांट गिव यू, क्लास में मिलेगा, बाद में बाहर आपको दे देंगे. आपके ही दोस्तों में बहुत सारे होंगे जो वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें करते होंगे जो आपके हिसाब से गलत होगा, और उनको पूछ के देखिएगा कि वो सही है या गलत है. लाइक यू फिट एनी एग्जाम्पल इन एग्जाम्पल है, देर आर मेनी एग्जाम्पल. सब किसी के दोस्तों आपके ग्रुप में ऐसे कोई ना कोई तो होंगे. ठीक है, कुछ लोग कहते हैं ना, जैसे मान लीजिए मैं एक छोटा सा बच्चों वाला एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि जैसे जो है पर्ची लेके एग्जामिनेशन हॉल में जा रहे हैं. ठीक है, तो अगर पर्ची लेके एग्जामिनेशन हॉल में जा रहे हैं तो जो है आप बोलते हैं ये तो गलत है, तो बोलते नहीं यार, जंग और प्यार में सब जायज है. ठीक है, तो फिर आप क्या बोलेंगे. अब मान लीजिए एक बार मैं यूपीएससी एग्जाम दे रहा था, उसमें पूछा कि ट्यूबलाइट कितने वाट का होता है, मुझे नहीं आता, मैं वॉशरूम में गया, ट्यूबलाइट में देख के आके लिख दिया, आप इसको कहाँ रखेंगे. हाँ, पूछा था किसी साल मैंने जब दिया था, उसी तीनों साल में किसी दिन पूछा किसी ने. तो आप कहाँ रखोगे. मेरे हिसाब से वो सही था, बट किसी के हिसाब से वो गलत भी हो सकता. तो ऐसा नहीं हो सकता है, कभी भी एक सिंगल डेफिनेशन नहीं हो सकती. तो कांत के हिसाब से चीज़ें ऐसी है, तो उनकी जो हर वो चीज़ है, ठीक है, एवरीथिंग लाइक व्हेन ही इज टॉकिंग अबाउट लेट्स से ये when he's talking about that first theory of metaphysics or this knowledge. So according to him, the knowledge, the process through which the knowledge comes, like this is a kind of knowledge which is very much depending on environment, time, space, and then mind. Theek hai, and that talks about the like grooming of that mind or the evolution of the mind, and that's why it is something which is very much depending on the surround. Theek hai, and then he is talking about morality and ethics. So as per that, ultimately this world is not enlightened. That's the main idea, core idea. So we are moving towards enlightenment, we are not in the age of enlightenment. Yahi hai, theek hai, that's all about Kant, Immanuel Kant. Isse zyada aur kuch discuss karne ka nahi hai. बाकी यही आइडियाज़ हैं, मैंने सारे जो इम्पोर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं उनके डिस्कस कर लिए हैं. ठीक है, अब इसी में से आपको को जो भी लिखना है, ठीक है, ऐसे तो हम पढ़ते रह जाएंगे, कांत को पता चला एक महीना निकल जाएगा, बहुत है. उतना नॉलेज मुझे भी नहीं है कांत का, मुझे भी लिमिटेड आइडिया है. बींग ए स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री, दिस मच इज़ मोर देन सफिशियंट. ठीक है,